गाइस ये है हमारा मोबाइल और इसको आज हम रखने वाले हैं इस एयर गन के सामने, फिर इसको चलाएंगे, फिर मुझे नहीं पता क्या होने वाला है। फोन है वो आप लोग देख सकते हो कि एकदम बढ़िया से चल रहा है। दोस्तों इस फोन को हम लोग इस गोरिल्ला पोड के ऊपर फिक्स कर देंगे। मैं गन को लोड करने में थोड़ा सा मशक्कत करनी पड़ती है। अरे ये क्यों नहीं हो रही? अब इसको करते हैं मोबाइल के ऊपर शूट इन 3 2 1 गो। इन 3 2 1 ओह शिट गाइस फोन के आर पार होल हो चुका है। बैटरी थी नहीं, दिख रहा है होल।